ये एक ऐसी पक्षी है जो आपके दोस्त से भी ज्यादा कामचोर है, क्योंकि इन्हें बस खाना और सोना पसंद है और ये एक बार अगर सो गए तो इन्हें कोई होश ही नहीं रहता। यहाँ तक कि अगर आप इनके पास जाकर इन्हें उठाने की भी कोशिश करते हैं तो भी ये नहीं उठेंगे। दरअसल इनको अमेरिकन गोल्डफिंच कहा जाता है और ये एक स्लीपिंग बर्ड की प्रजाति है और इनको सनफ्लावर सीड्स खाना बहुत ही ज्यादा पसंद है, इसलिए ये सनफ्लावर के ऊपर सीड्स खाकर वहीं पे ही सो जाते हैं। यहाँ तक कि अमेरिका के लोग इन्हें बड़े शौक से पालते हैं, क्योंकि इनका काम सिर्फ खाना और सोना होता है।